हेलो, गुड मॉर्निंग बच्चों। कल हमने क्या पढ़े थे? साउंड ऑफ वोवेल ए। क्या पढ़े थे? साउंड ऑफ वोवेल ए। आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ वोवेल्स ई। साउंड ऑफ वोवेल ई। क्या पढ़ेंगे आज हम? साउंड ऑफ वोवेल ई। कैसे राइट करेंगे? किस वोवेल्स कौन सा है? ई। कौन सा है? ई। ई। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। अब इसका क्या बनेगा? बी ई डबल एल बेल। बी ई डबल एल बेल। और क्या आएगा इसमें? ई वोवेल्स में किसकी ध्वनि आती है? इसमें ई की। ये क्या है? ई डबल एल। क्या आएगा? टी ई डबल एल टेल। क्या आएगा? टी ई डबल एल टेल। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। क्या आएगा? स्मेल। एस एम ई डबल एल स्मेल। एस एम ई डबल एल स्मेल। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। ये साउंड कौन सा है? वोवेल कौन सा है? ई। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। क्या आएगा? एस ई डबल एल सेल। क्या आएगा? एस ई डबल एल सेल। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। वेल। डब्ल्यू ई डबल एल वेल। यहाँ क्या राइट करेंगे? ई डबल एल। एस पी ई डबल एल स्पेल। क्या करेंगे? एस पी ई डबल एल स्पेल। इतनी देर क्या राइट किया था? ई डबल एल। अब कौन सा करेंगे? डबल ई टी। क्या करेंगे? डबल ई टी। एम ई डबल ई टी मिट। और क्या करेंगे? ई डबल ई टी। एस डब्लू डबल ई टी स्वीट। और क्या करेंगे? ई डबल ई टी। एफ डबल ई टी फिट। ओके। ये कौन सा है? ये वोवेल ई है। कौन सा है? ई। कौन सा आ रहा है इसमें वोवेल? ई। क्या आया? ई डबल एल। क्या आया? ई डबल एल। तो ये क्या हो गया? बी ई डबल एल बेल। ये कौन सा आया वोवेल? ई। ई डबल एल। टी ई डबल एल टेल। कौन सा आया वोवेल? ई। ई डबल एल। एस एम ई डबल एल स्मेल। कौन सा आया वोवेल? ई। ई डबल एल। एस ई डबल एल सेल। कौन सा आया वोवेल? ई। ई डबल एल। डब्ल्यू ई डबल एल वेल। कौन सा आया वोवेल? ई। ई डबल एल। एस पी ई डबल एल स्पेल। इसमें कौन सा आया वोवेल? ई। यहाँ पे क्या है? ई डबल एल। और यहाँ क्या है? डबल ई टी। एम डबल ई टी मिट। यहाँ कौन सा है? डबल ई टी। एस डब्ल्यू डबल ई टी स्वीट। एफ डबल ई टी फिट। ये कौन सा है? कल हमने क्या किया था? वोवेल्स ए। आज कौन सा है? ई। कल यहाँ पे क्या आया था? ए। क्या आया था यहाँ पे? ए। आज क्या आया है? ई। तो ये वोवेल्स कौन सा है? ई।
ऐसे ही आपको अपने घर पे अपना ये क्या है आपका SW, ये आपकी नोटबुक में राइट करने और फिर इनको लर्न करने हैं। क्या करने हैं? लर्न करने हैं। ओके, अपनी नोटबुक के अंदर सुंदर सुंदर राइट करने और फिर इनको लर्न करने हैं। क्या है ये? वोवेल्स ई। कल क्या पढ़ा था हमने? वोवेल्स ए। ओके ओके बच्चों, इनको अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करना है और फिर इनको क्या करना है? लर्न करना है। ओके, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, कल हम पढ़ेंगे नया टॉपिक। ओके, थैंक्स बच्चों।